ये बंदा तो बेहद देखिए बड़ी गाइस जिंदा पिराना जो बंदा मछली को क्या कर चारे रहा की है तरह इस्तेमाल कर रहा है और और ये अमेज़न पूरा नदी में वीडियो अपना देखिए। हुक लगा रहा है, जिसके बहुत लिए ही ये इंटरेस्टिंग बेहद वीडियो है। मोटी रस्सी का इस्तेमाल करता है और नदी में हुक डाल देता है। इसी के देखिए ये साथ ये ज्यादा मछली मछली छोटी पकड़ने के मछली लिए से वहीं बहुत के बड़ा एक लोकल मछली फ्रूट का इस्तेमाल करता है शायद और उसे भी हुक में पकड़ेगा। लगाकर चला जाता है। और आप लोग जब ये देखिए पूरा अगले दिन वीडियो में आता क्या है होने तो वाला उस है। हुक में बेहद बड़ी मछली फंसी होती है, जिसका वजन कुछ नहीं तो 25 किलो तो होगा ही। और अरे इसी भाई तरह से साहब, अमेज़न ओह नदी माय के किनारे गॉड! रहने वाले मछुआरे इतनी बड़ी एक एक मछली दिन में आप लोग लाखों देखे रुपए हैं कि नहीं कमा लेते कमेंट हैं। करिए।